टिकट की चर्चा ना करो, अभी एकता बनाओ। हमारे यहां हम किसी गुंडे को तो देंगे नहीं, अपराधी को तो देंगे नहीं। जिसको देंगे वो किसान के लिए वकील बन के काम करेगा, खेत में खड़े होकर आपकी मदद करेगा। और पुराने लोग जानते हैं, वह चौधरी चरण सिंह जो चुनावी सभा में अपने उम्मीदवार की कुछ खोट मिल जाता था नीयत में,